نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم My dear brothers and sisters listening online, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, we have gathered here today in remembrance of and in commemoration of the great Sheikh Sayyid Shah Mujahideen Gujarati rahmatullahi ta'ala alayhi. As many of you will know, that today was his versi and his urs. So, inshallah, this special program has been put together by the team at Ilm City. I would like to thank the brothers from Ilm City for inviting us on here today. Inshallah, we will have a great speech by our renowned ulama, including our ustad, Mawlana Muhammad Nizamuddin Misbahi, inshallah, very soon. But before we do so, inshallah, I would like to pass it on to my brother Hamza. As per the practice of the Ahl Sunnah wal Jama'ah, to start this mahafil with the recitation of the Holy Quran, inshaAllah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو الأصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم سبحان الله سبحان الله Inshallah, soon we'll pray a munkabat followed by a nas. But inshallah, before that, I would like to speak a little bit about Sayyid Sheikh Shah Mujahideen Alavi, inshallah, Gujarati. So many of you will be aware that the 29th of Muharram was the day that he rahmatullahi ta'ala alayhi, he left this world. So who was he? So he was born in 910 after Hijri, and he was born in a place called Gujarat.
And he, at the age of seven, subhanAllah, look at this. At the age of seven, he had already completed Hifz. He had already memorized the entire Quran Sharif at the age of seven, subhanAllah. And at the age of 14, he, at the age of 14, Dur Allahumma salli ala sayyidina Stage of 24. So at the age of seven, he finished his Hifz of the Holy Quran, and then he began his own madrasa known as Madrasa al-Salafi. And his real name was Sayyid because he was related to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, as his lineage was connected to Imam Hussein radiallahu ta'ala anhu. So he was Sayyid as he was Husseini, subhanAllah. So he was born on a Friday, Muharram 22nd, 910 AH, and according to the Gregorian calendar, this was the 5th of July, 1504 AD, at Champaner, Gujarat. Sheikh Wajihuddin Alavi's real name was Sayyid Ahmed, but he became known with this title as Sheikh Wajihuddin. His father's name was Sayyid Nasrullah. Sayyid Nasrullah, rahmatullahi ta'ala alayh, he was appointed as the Qazi by the Sultan of the Gujarat, and the Sultan gave the place to Sayyid Nasrullah near his house to live. During his early age, till the age of 7 years, he lived with his father and received his early education from his father himself. Sheikh Wajihuddin Alavi took the different teachings from the age of 5 years to 33 years. He taught for approximately 64 to 65 years. So he taught over 80,000 students for approximately 64 to 65 years. And within those 64 to 65 years of preaching, he only was absent on four instances. SubhanAllah, look at the passion that Shah Wajiuddin Alavi he had for spreading the deen of Islam. SubhanAllah, he was only within those 65 years of teaching, he was only absent on four occasions, subhanAllah. It is said that he taught over 80,000 students, and from those 80,000 students, 4,000 of his students were awliya Allah, subhanAllah. In his library, he had approximately 16,000 kitab just based on two subjects, hadith and tafsir, subhanAllah. He had so much passion to acquire the religion and had so much passion to spread the deen and spread the message of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam that was sent down to him by Allah subhanahu wa ta'ala, that he dedicated his entire life to spreading the deen, subhanAllah. He built his own madrasa himself upon his property. He was one of the most distinguished scholars of India during the 16th century, and he was the mujaddid of his time. The name of the madrasa which was established by him was Madrasa al-Aliyah al-Biyah. And it was started in the year of 934 after Hijri. Like I said, Sheikh Wajihuddin Alavi, he built this madrasa on his own place. The subjects that he taught within that madrasa was Quran, Hadith, Fiqh, and not only that, he also taught many non-Islamic subjects as well, like philosophy, logic, mathematics, which shows that he was not only interested in the Islamic gaining of knowledge, rather he was an all-rounder. He wished to academically and Islamically educate himself and others as well, subhanAllah. Inshallah, now we'll pray a small munkabat regarding Shah Wajihuddin Alavi rahmatullahi ta'ala alayhi. Sallallahu alayka ya Rasulallah wa sallam alayka ya حبیب یو قصیدہ پڑھتی ہے دنیا وجیہ الدین کا عالم عرفان ہے جلوہ وجیہ الدین کا ارث نصر اللہ سے پائی تھی دولت علم کی قدر تھا قدر دا تھا طبقہ فقہا وجیہ الدین کا قدر دا تھا طبقہ فقہا وجیہ الدین کا
अशिया से भी करते थे हरदम एहतियात, आज भी मशहूर है तकवा वजी हो दीन का। मुश्तबा अशिया से भी करते थे हरदम एहतियात, आज भी मशहूर है तकवा वजी हो दीन का। और सिलसिले शुतारिया के मुसली है आजम है वो, कारे हक देखे जरा दुनिया वजी हो दीन का। कारे हक देखे जरा दुनिया वजी हो दीन का, यूं कसीदा पढ़ती है दुनिया वजी हो दीन का। आलमे इरफान है जलवा वजी हो दीन का, और दोनों आलम में उसी सब जोहारी कहने लगे। पाया जिसने जोहारे खमसा वजी हो दीन का, पाया जिसने जोहारे खमसा वजी हो दीन का। और तुझको आए महमूद सालिस बख्त महमूदी मिला, तुझको आए महमूद सालिस बख्त महमूदी मिला। लाके कासिद ने दिया परचे वजी हो दीन का, लाके कासिद ने दिया परचे वजी हो दीन का। यूं कसीदा पढ़ती है दुनिया वजी हो दीन का, यूं कसीदा पढ़ती है दुनिया वजी हो दीन का। आलमे इरफान है जलवा वजी हो दीन का। Inshallah ta'ala, now I would like to pass it on to my ustad, Mufti Maulana Muhammad Nizamuddin Misbahi, to enlighten us more on the great Sheikh Sayyid Shah Wajihuddin Gujarati Rahmatullahi ta'ala alayhi. Inshallah. وعلى رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ناظرین کرام، سب سے پہلے میں بھائی سلمان اور حافظ و قاری آصف صاحب اور عزیزی تلمیذی مولانا حذیفہ اور ان کے بھائی کا مشکور ہوں کہ آج اس ہستی کے عرصِ پاک کی مجلس کے انعقاد کا انہیں شرف ملا ہے، جنہیں دنیا استاد الہند کے نام سے یاد کرتی. آج انشاءاللہ تھوڑی دیر میں آپ کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں پر کلام کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. سب سے پہلے مختصر طور پر آپ کی سوانح حیات کا ایک خاکہ سماعت فرمائیں. آپ کا نام سید احمد وجیہ الدین علوی ہے. آپ کو علوی، حالانکہ آپ حسینی سادات سے تعلق رکھتے ہیں، مگر آپ کو علوی اس لیے کہا جاتا ہے کہ فقہا کی ٹرم میں اور اصطلاح میں علوی اسے کہتے ہیں
जो सही मानों में सैयद हो, यानी सैयदतुना खातून जन्नत रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की औलाद को सैयद और फुकाह की सलाह में अलवी कहते हैं। आप 910 हिजरी में, बाज लोग कहते हैं 911 हिजरी में, चापानेर अहमदाबाद के करीब एक इलाके में पैदा हुई। आपके वालिद अपने दौर के अजीम काजी थे, इमाम उल फुकहा काजी नसरुल्लाह रहमतुल्लाह ताला अलैह। आपकी वालदा अपने दौर की राविया बसरिया थी, जिनकी तरबियत का ये आलम था कि रिसाला वजीहुद्दीन के मुसन्निफ लिखते हैं कि आपको आपकी वालदा उस वक्त तक दूध नहीं पिलाती थी जब तक वुजू नहीं कर लेती। तो जिस माँ ने अपने बेटे को बावजूद दूध पिलाया हो, उसकी तरबियत का आलम क्या रहा होगा। 7 साल की उम्र में आपने कुरान पाक को हिफ्ज कर लिया, और जब आपकी उम्र 24 साल की हुई, 24 साल की उम्र में आपने मुख्तलिफ उलूम और फनून को हासिल कर लिया। उलमाए किराम के लिए ये बात निहायत ही ताज्जुब खेज होगी जिन्होंने हजरत शेख वजीहुद्दीन आलवी गुजराती रहमतुल्लाह अलैह की सवाने हयात को नहीं पढ़ा या कम पढ़ा। उनके हम असर एक अजीम मुअर्रिख लाल बदख्शी समरातुल कुद्स में लिखते हैं कि एक बार आपने अपने मुरीदीन से फरमाया कि मेरे उस्ताज हजरत अल्लामा इमाद तारमी रहमतुल्लाह अलैह, जिनको 250 उलूम और फनून पर महारत हासिल थी, 250 साइंसेस पर वो अबूर रखते थे और उन्हें मास्टरी हासिल थी 250 उलूम पर। जब उनका विसाल हो गया तो आप फरमाते हैं कि मैं रंजीदा हुआ, गमगीन हुआ, साद हुआ, रंज व गम के आलम में जिंदगी गुजर रही थी। एक दिन मैंने ख्वाब में नबी रहमत नूर मुजस्सम खातमुल अंबिया मुसलीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा और मुझसे फरमाया ये फर्जंद गम ना करो, तुम्हारे उस्ताज को जितने उलूम और फनून पर महारत हासिल थी उतने उलूम तो तुम्हें हासिल हो ही जाएंगे, लेकिन मजीद 30 उलूम हमारी तरफ से तुम्हें तोहफतन पेश किए जाते हैं। और ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पर्चा दिया, एक वर्क दिया जिसमें उलूम और फनून के नाम लिखे हुए थे। आप फरमाते हैं, यानी हजरत शेख वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब मैं बेदार हुआ तो मैंने वो पर्चा अपने हाथ में मौजूद पाया, फिर मैंने जिस सब्जेक्ट की तरफ तवज्जो की तो मुझे ऐसा लगता था कि मैं उस फन में, उस साइंस में, उस सब्जेक्ट में माहिर हूं। तो 250 उलूम उनके उस्ताद को हासिल थे और 50 में मजीद 30 मिला दो तो 280 उलूम पर हजरत शाह वजीहुद्दीन गुजराती को महारत हासिल थी। 280 साइंसेस पर मास्टरी हासिल थी हजरत शाह वलीउद्दीन अलवी रहमतुल्लाह अलैह। तफसीर में, फिकह में, उसूल हदीस में,
उसूल तफसीर में, फिकह में, उसूल फिकह में, मानी में, बदी में, बयान में, मंतिक में, फलसफा में, इल्म हयत में, इल्म तौकीत में, इल्म फलसफा में, इल्म फलकियात में, कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें हजरत शेख वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह अलैह को महारत हासिल नहीं? ये तो आपके इल्म का मकाम है। फिर आपने 934 में 934 हिजरी में अहमदाबाद की सरजमीन पर एक अजीम दारुलूम की बुनियाद रखी और उसका नाम आपने अलमदरसतुल अलवीया रखा। उलमा फरमाते हैं कि इब्तिदा में तो ये मदरसा था लेकिन बाद में ये यूनिवर्सिटी की शक्ल इख्तियार कर गया। आपके मदरसे में लाहौर से, संभल से, नैनीताल से, यहां तक के बगदाद से, मुख्तलिफ ममालिक से कशा कशा, जोक दर जोक तलबा आते और अपनी इल्मी प्यास को बुझाते। हज़रत शेख वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपना तदरीसी फैजान इस तौर पर फैलाया कि उलमा के लिए ये बात भी शायद नई होगी कि दरस निज़ामी में हजरत शाह वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह अलैह का फैजान आज भी जारी। वो कैसे जारी है? चुनांचे शाह वजीहुद्दीन पर किताब लिखने वाले मौलाना अब्दुलरहमान लिखते हैं कि शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह का इल्मी फैजान आज भी दरसगाहों में जारी और सारी है। वो इस तौर पर कि शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह के जो उस्ताद हैं वो कौन है? सिलसिले आलिया बरकातिया रजविया के अजीम शेख काजी जियाउद्दीन, काजी जियाउद्दीन जो सिलसिले बरकातिया रजविया में आते हैं वो शाह वजीहुद्दीन गुजराती के उस्ताद। फिर उनके शागिर्द शेख जमाल हैं और शेख जमाल के शागिर्द मुल्ला लुत्फुल्ला है और मुल्ला लुत्फुल्ला के शागिर्द मुल्ला जीवन, मुल्ला जीवन जो नूरुल अनवार के मुसन्निफ है, मुल्ला जीवन जो तफसीरात अहमदिया के मुसन्निफ है। नूरुल अनवार को पढ़कर न जाने कितने उलमा आलिम बने हैं। तो आज भी दर्जगाह में फैजान शाह वजीहुद्दीन गुजराती नूरुल अनवार की शक्ल में, शरह जामी के हाशिये की शक्ल में, शरह नुजहतुल नजर के हाशिये की शक्ल में, शरह बैजावी की शक्ल में जारी और सारी है। हज़रत शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह से उलूम और फुनून पढ़ने वालों की जो तो तादाद बयान की जाती है वो तकरीबन 80,000 है। आपसे 80,000 लोगों ने इल्मी फैज पाया। हज़रत शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह वो अजीम बुजुर्ग हैं कि जिन्होंने 64 साल तक इस तरह तदरीस और टीचिंग का काम किया कि सिर्फ 4 अकेशन ऐसे आए हैं कि आप गैर हाजिर रहे वरना जिंदगी में कभी गैर हाजिर नहीं, आप दौरे नहीं करते थे, सिर्फ पढ़ाने में लगे रहते थे, आप सफर नहीं करते थे, सिर्फ पढ़ाने में लगे रहते थे, दिन हो के रात तलबा की तरबियत में मशगूल रहते थे। साथ ही साथ आपने तदरीस के साथ तहरीर का काम किया। एक रिवायत के मुताबिक आपने 300 किताबें लिखी। ही रोट अप्रोक्सीमेटली 300 बुक्स। आपकी कई किताबें जो लाइब्रेरियों की ताक की नजर हो गई या दीमक की नजर हो गई या साबरमती के पानी की नजर हो गई लेकिन जो महफूज रही उसमें से
तकरीबन किताब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इस फकीर को और हमारे साथी उलमा को ये तौफीक दी कि हमने मुहक्किकीन के जरिए इस पर काम करवाया और आपकी किताब बैरूत अरब से शाये हुई, हिंद से शाये हुई और पूरी दुनिया में आज शेख वलीउद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह अलैह की कुतुब हमें देखने को मिल रही है। आपकी किताबों की शान ये है कि आपने नुजहतुन नजर जो उसूल हदीस में अजीम किताब है उसकी शरह लिखी, तो हजरत मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह ताला ने, मुल्ला अली कारी को कौन नहीं जानता है, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह ताला ने कालल हिंदी कह करके या कालल वजीह कह करके अपनी शरह में शाह वजुद्दीन गुजराती का हवाला दिया है और शाह वजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की शरह से इस्तेफादा किया। जरा सोचें, मक्का शरीफ में रहने वाली अजीम शख्सियत जिनका इल्मे हदीस में काम है, मिरकात शदे मिशकात के मुसन्निफ मुल्ला अली कारी जिनकी किताबों से इस्तेफादा करें, फिर शेख वलीउद्दीन गुजराती का मकाम कितना बुलंद होगा। मैं सिर्फ एक हवाला पेश करना चाहता हूँ कि शाह वलीउद्दीन अपने दौर में 10वीं सदी हिजरी में तमाम उलमा पर कितनी फौकियत रखते थे, कितना ऊंचा मकाम रखते थे। चुनांचे लाल बदख्शी लिखते हैं कि हजरत शेख अब्दुल्ला, हजरत शेख अब्दुल्ला अपने दौर के एक अजीम बुजुर्ग हैं, वो बयान फरमाते हैं, शेख अब्दुल्ला वो बयान फरमाते हैं, शेख अब्दुल्ला लाहौरी जिन्हें शेखुल इस्लाम कहा जाता है, जब वो ज्यारत हरमैन शरीफैन के लिए गए तो अहमदाबाद पहुंचे और हजरत शाह वलीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की मुलाकात के लिए पहुंचे। जब उनकी मुलाकात हुई तो आप इल्म मंतिक पढ़ा रहे, तो हजरत शेख अब्दुल्ला ने कहा कि इस वक्त इस हालत में इल्म मंतिक के दर्स की क्या मुनासबत है, तो हजरत शाह वलीउद्दीन रहमतुल्लाह ने फरमाया कि आप दुरुस्त कहते हैं लेकिन अल्लाह ताला का फरमान है वह अम्मा फला तनहर, कि जब कोई मंगता आए तो उसको झिड़को नहीं, उसकी झोली को, उसके खाली दामन को भर दो। क्योंकि ये मंगता आया है, ये मंतिक पढ़ना चाहता है, तो हमने कुरान की आयत पर अमल करते हुए इसके सवाले मंतिक को पूरा किया है और उलूम व फनून से इसके खाली दामन को भर दिया। शेख अब्दुल्ला कहते उसके बाद में हरमैन तो ये बन गया, मुझसे उलमा ने पूछा कि आपने एक दुनिया देखी है, बताइए कि आपने इस जमाने में किसको सबसे बड़ा आलिम पाया है, तो शेख अब्दुल्ला फरमाते हैं कि मैंने जवाब दिया कि मेरी उम्र की 80 साल गुजर गए हैं लेकिन बड़े बड़े जगीर फजला को मैंने देखा, उलमा को देखा, मुहद्दिसीन को देखा, मुफस्सिरीन को देखा, मैंने उनके साथ डिबेट की है, मैंने उनके साथ मुबाहसा किया है, कोई भी मुझे मुबाहसे में आज तक मगलूब नहीं कर सका सिवाय शेख वलीउद्दीन गुजराती। फिर उनके अल्फाज देखिए वो क्या कहते, वो फरमाते हैं कि मैं जब उनकी खिदमत में हाजिर हुआ तो मैंने महसूस किया कि उन जैसा बुजुर्ग इल्मे जाहिरी व बातिनी में मैंने ऐसा कामिल इंसान नहीं देखा। इतना बड़ा शेखुल इस्लाम ये अपना तजिया पेश कर रहा है जिसने हरमैन तैयबैन की ज्यारत की, मुख्तलिफ ममालिक की ज्यारत की, मुख्तलिफ मशाइख को देखा, मुहद्दिसीन को देखा, लेकिन वो ऐलान कर रहे हैं कि जो कमाल इल्मे जाहिर और बातिन में मैंने शेख वलीउद्दीन गुजराती में देखा है ऐसा कमाल मैंने किसी में नहीं देखा। फिर हजरत शेख वलीउद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह ताला अलैह को किताबों से इतना शगफ था कि आपके पास, जैसा कि मेरे शागिर्द मौलाना हुज़ैफ़ा ने बयान किया कि उनके पास 16,000 बुक्स थी और ये 16,000 किताबें खाली दो टॉपिक पर थी, इल्मे हदीस और इल्मे तफसीर। तो जिसके पास इल्मे हदीस और इल्मे तफसीर में 16,000 किताबें हो, ही हैज 16,000 बुक्स
only in two sciences, in tafsir, in hadith. Imagine his status in hadith and tafsir. वो हदीस और तफसीर में कितना ऊंचा मकाम रखती है कि उन्हें 16,000 किताबें रखने की जरूरत पेश आई और 16,000 किताबें उन्होंने सिर्फ दो उनवान पर रखी और बाकी उनका कुतुबखाना कितना बड़ा होगा हम उसको सोच नहीं सकते। हजरत शेख वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह अपने दौर के अजीम मुजद्दिद भी हैं। एक साहब ने किताब लिखी है और उन्होंने जो एक शर्त उलमा ने बयान की है कि उन्होंने दो सदी पाई हो, तो इन्होंने दो सदी नहीं पाई तो उन्होंने फिर कलाम कर दिया, लेकिन हम उनके कलाम पर कलाम करते हैं। मैंने खुलासतुल वजी की तहकीक में हाशिए में इस बात को जिक्र किया है कि ज़ादुल अहबाब के मुसन्निफ ने मदीना तैयबा का वाक्या लिखा है कि मदीना तैयबा में मेरे उस्ताद ने मुझे बताया कि फला साहब ने बताया कि हजरत शेख वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह ताला अलैह की तजदीद हमें कश्फ के जरिया मालूम हुई। और दूसरा वाकया हजरत शेख अली मुत्तकी रहमतुल्लाह अलैह कंजुल उम्माल के मुसन्निफ शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी के उस्ताद मुल्ला अली कारी के उस्ताद हजरत शेख अली मुत्तकी 45,000 हदीसों को जमा करने वाला शख्स मिश्कात शरीफ का दर्श दे रहे थे हरम शरीफ में। तलबा ने पूछा इस हदीस पर कि हर दौर में एक मुजद्दिद होता है, क्या 10वीं सदी का मुजद्दिद कौन है? इमाम सुयूती 911 में विसाल कर गए हैं, तो 10वीं सदी का मुजद्दिद कौन है? क्या कल बताऊंगा। जब उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ तवज्जो और अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ही इरशाद फरमा दें कि इस वक्त 10वीं सदी हिजरी का मुजद्दिद कौन है, तो नबी रहमत नूरे मुजस्सम खातून अंबिया उल मुसलीन जिनकी बारगाह से मुजद्दिदीन को तजदीद का ताज मिलता है, वो फरमाते हैं कि इस सदी के मुजद्दिद शेख वजीहुद्दीन गुजराती है। शेख अली मुत्तकी ये सुन करके हरमैन तैयबैन से अहमदाबाद आपको मिलने के लिए आए। जब मुसाफा किया तो शाह वजीहुद्दीन ने कान में ये कह दिया कि आप उस बात का तस्किरा किसी से न कीजिएगा। तो शाह वजीहुद्दीन मुजद्दिदीन की फहरिस्त का मुताला कीजिए, हर मुजद्दिद की अजमत को सलाम है, उनकी मोहब्बत हमारे दिलों में है, लेकिन मेरे नाकिस मुताले में शेख वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह तआला ये वो मुजद्दिद हैं कि जिनको मुजद्दिद होने की सनद तजदीद की सनद कहीं और से नहीं बल्कि खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से मिली। अब अगर कोई इसको भी तस्लीम ना करे तो हम क्या कह सकते हैं और क्या कर सकते हैं। बहरहाल आप 10वीं सदी हिजरी के अजीम मुजद्दिद हैं और आपके तजदीदी कारना में इस पर शाहिद अदल है। हजरत शेख वजीहुद्दीन गुजराती का मकाम यूं भी वाज़े होता है कि आप की शान यह है कि आपकी पीरो मुर्शिद हजरत गौसुल आलम मोहम्मद गौस ग्वालियरी रहमतुल्लाह तआला साहिब जवाहिर खमसा जब भरूच होते हुए अहमदाबाद पहुंचे, शीरशाह शूरी ने आपको आपकी बातें न समझते हुए अपने दयार से निकाल दिया। जब अहमदाबाद पे पहुंचे तो आपका रिसाले मेराजिया आपने एक रिसाले मेराजिया लिखा था, उलमा ने देखा तो उलमा ने एतराज कर दिया और इन पर फतवा लगा दिया। बादशाह की बारगाह में ये सवाल और जवाब और फतवा पहुंचा, उलमा के दस्तखत देखे गए, शेख अली मुत्तकी के दस्तखत थे और भी उलमा के थे, लेकिन उस पर शाह वजीहुद्दीन गुजराती का दस्तखत नहीं था। तारीख पढ़िए, किताबें पढ़िए, कहा जब तक शाह वजीहुद्दीन गुजराती दस्तखत नहीं करेंगे हम इस फतवे पर अमल नहीं करेंगे। उलमा ने आपसे मुलाकात की
और कहा कि आप भी दस्तखत कीजिए, वरना एक बिदात आम हो रही है। ये शख्सियत कैसे कैसे दावी और दावे कर रहे हैं। हज़रत शेख वजीहुद्दीन गुजराती ने हजरत मोहम्मद गौस ग्वालियरी की ज्यारत कर ली थी। आपने उलमा से फरमाया कि उलमा, आप इनके रिसाले मेराजिया को समझ नहीं पाए हैं। आप लोग इनकी जाहिरी इबादतें देख कर फैसला कर रहे हैं। इन्होंने ये सारी बातें हजरत शुक्र में कही है, इन्होंने ये सारी बातें आलम ख्वाब की कही है। अब बताइए क्या शरीयत का कलम पर चलेगा। उलमा ने अपने फतवे से रुजू किया और शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह की राय से इत्तेफाक किया। फिर शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह ने मसले तकफीर पर एक पूरी किताब लिखी। उस किताब की तलाश में मैं हूँ, दुआ कीजिए को मिल जाए फिर उस पर काम किया जाए, ताकि आने वाली नस्लों के लिए भी आपकी किताब एक रहनुमा साबित हो। इससे समझ में आता है कि उलमा के दरमियान आपका मकाम कितना बुलंद था कि सब उलमा की एक राय थी, लेकिन आप वाहिद अकेले ऐसे शख्स थे कि आपकी राय पर सारे उलमा को अपनी राय को बदलना पड़ा। इससे इल्म कलाम में और इल्म फिक्ह में आपकी अबकरी शख्सियत का पता चलता है। ये तो मैंने आपके उलूम और फनून के ताल्लुक से गुफ्तगू की कि शाह वजीहुद्दीन उलूम व फनून में किस तरह माहिर थे। अब आइए जरा उनकी रूहानियत पर कलाम करूँ। शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की रूहानियत, सुभान अल्लाह, आपकी रूहानियत के बारे में आपके हम असर हजरत लाल बदख्शी, उनकी किताब से हमने ये किताब चाह, यानी उन्होंने तवील सवान हयात लिखी है हजरत शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की, उस किताब में फारसी में थी तो फारसी भी और तर्जुमा भी हमने शायद किया है, जो चाहे इसको पढ़ सकता है। हजरत शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह का रूहानी मकाम कितना बुलंद है, कितना अफजल है, कितना आला है, और आपको अल्लाह ताला ने इसमें शाफी का मजहर बनाया। यानी आपके जमाने में लोग बड़े खतरनाक मरीज आपकी दुआ से शिफा याब हो जाते। चुनांचे इस किताब के जो मुसन्निफ है वो एक वाकया लिखते हैं। वाकया ये है कि मावराउन नहर, कहाँ अहमदाबाद, कहाँ मावराउन नहर यानी बुखारा, मावराउन नहर बुखारा, बुलगार, ये सारा इलाका बुखारा कहलाता है, जिसको रशिया कहा जाता है। मावराउन नहर में एक बुजुर्ग थे हजरत ख्वाजा अब्दुल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, उनका एक मुरीद था। वो बयान करता है कि मैं खतरनाक मर्ज में मुब्तला हो गया, तबीबों के पास गया, डॉक्टरों के पास गया, लेकिन सब ने मुझे ला इलाज करा दिया। मेरे शेख एक बाग में आराम फरमाते, मैंने साथियों से कहा कि वक्त अखीर आया है, लिहाजा मुझे मेरे शेख की बारगाह में हाजिर किया जाए। चुनांचे जब शेख की बारगाह में इनको हाजिर किया गया, दरवाजे के पास इनकी चारपाई को रखा गया, अंदर से आवाज आई कि मेरे मुरीद को हाजिर करो, इनके इलाज के लिए मैंने एक शख्सियत से इस्तगासा किया है और वो शख्सियत मौजूद है। कहाँ बुखारा, कहाँ अहमदाबाद। और शेख वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का मकाम सुना, शेख अब्दुल शहीद रहमतुल्लाह अलैह का मुरीद कहता है, मैं जब वहां पहुंचा, चारपाई मेरी रख दी गई, वो बुजुर्ग नूरानी शक्ल वाले वहां मेरे पीर व मुर्शिद के पास बैठे हुए थे और उन्होंने मुझ पर कुछ पढ़ा, पढ़ते ही ला इलाज मर्ज शिफा में तब्दील हो गया और मैं उठ बैठा और मुझे शिफा मिल गई। मैंने अपने शेख से पूछा कि ये बुजुर्ग कौन है, तो उन्होंने बताया कि ये अहमदाबाद के हिंद के शेख वजीहुद्दीन गुजराती हैं, जो इस जमाने में अल मुहयी इसमें शाफी के मजहर है। चूंकि मुझे तुम पर रहम आ गया, मगर तुम्हारी शिफा इसमें शाफी के मजहर शेख वजीहुद्दीन की दुआ पर मौकूफ थी,
इसलिए मैंने उनसे इस्तगासा किया तुम्हारे लिए कि मदद को आ जाओ ए वजीहुद्दीन गुजराती। तो वो मदद को यहाँ पहुंचे हैं, कहाँ अहमदाबाद कहाँ मावराहुल नहर, लेकिन अल्लाह ने शेख वजीहुद्दीन गुजराती को ये ताकत दी, ये कमाल दिया। पर ये समान ये बुजुर्गान दीन की करामत की किस्म है। अल्लामा नबहानी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको लिखा है, पर ये जमान के जमीन उनके लिए लपेट दी जाती है, कुरान से भी साबित है। तो आन की आन में आप मावराउ नहर पहुंचे, वो शिफा याब हो गया, उसके दिल में इश्तियाक पैदा हुआ, फिर वो मावराउ नहर से चला और लंबा सफर करके अहमदाबाद पहुंचा और हजरत की जियारत की। हजरत के शागिदों ने पूछा आने का मकसद, कहा कि शेख वजीहुद्दीन की बदौलत अल्लाह ने मुझे शिफा दी है तो मैं इनके शुक्र के लिए आया हूँ। तो आप सोचें कि रूहानी मकाम आपका कितना बुलंद है, कितना अजीम है कि आन की आन में आप अहमदाबाद से मावराउन नहर पहुंच जाते हैं। और ऐसे तो कितने वाकयात हैं, वक्त के दामन में गुंजाइश नहीं कि मैं तस्करों को फैलाऊं कि शेख वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह से कितने मरीज शिफायाब हुए हैं, आज भी जिनकी जुबान में लुकनत होती है उनकी बारगाह में जाकर के जब आदमी शुगर को चाट लेता है, कई मरतबा ये अमल करता है, तो फैजान वजी ही जहूर पजीर होता है और न बोलने वाले कुव्वत गोयाई से मालामाल हो जाते हैं, और जिनके अंदर बोलने की सलाहियत होती है मगर उनमें लुकनत होती है, ठहर ठहर कर बोलते हैं, बोलने में परेशानी होती है, उनकी जुबान ऐसी तलाकत के साथ चलती है कि बोलने वाले उनके सामने गूंगे नजर आते। तो फैजान शाह वजीहुद्दीन आज भी जारी है, हम नहीं खोलना चाहते हैं तस्किरा। अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी फैजान शाह वजीहुद्दीन अली रहमतुल्लाह ताला अलैह को महसूस किया है और इंशाअल्लाह मरते दम तक और कयामत में भी इस फैजान के हम हर वक्त मोहताज हैं। शाह वजीहुद्दीन गुजरात की रहमतुल्लाह ताला अलैह के एक शागिद हैं, हजरत शेख अल्लामा हसन फरागी, बहुत बड़े आलिम मुहद्दिस। उनके साथ एक शेख अब्दुल लतीफ ढोलकी ढोलका हमारे गुजरात में गया है, वो पढ़ते थे, लेकिन वो बेचारे कमजोर थे, पढ़ने में नहायत ही कमजोर थे, उनका जहन नहीं चलता था, उनका जहन काम नहीं करता था। चुनांचे जब उनका जहन काम नहीं करता था तो एक दिन हसन फरागी रहमतुल्लाह का मजाक किया, जो अहमदाबाद गए हैं वो जानते हैं कि हजरत के मजार के सामने एक हौज है, वो हौज माए शिफा है, माए शिफा, वहां का पानी पिया करो, पानी लाया करो, वो हौज है। बल्कि मैं ये अपील करूंगा कोई मुसलमान भाई, क्योंकि इस जमाने में हालांकि वो पानी शिफा है मगर मजीद इत्मीनान के लिए अगर कोई मुसलमान भाई वहां फिल्टर लगा दे ताकि लोग वो पानी फिल्टर होकर पिए तो और भी मजा आ जाए साइंसी एतबार से भी, तो बहुत अच्छी बात है। बहरहाल हजरत हसन फरागी ने मजाक किया अपने दोस्त का कि यार तुम ऐसा करो कि इस हौज के नीचे जो काई है, काई जो है वो दरख्त के पत्तों की तरह पानी के अंदर इंडिया वगैरह में हौज में जम जाती है, वो खाओ तो तुम्हारा दिमाग चल पड़ेगा। अब इस बेचारे ने ये सोचा कि ये सही कह रहे हैं, उसने एतिकाद देखी कि वो ठंडक का जमाना था, पानी में कूद पड़ा, उनका दोस्त अब्दुल लतीफ ढोलकी रहमतुल्लाह है, और उन्होंने उस काई को खा लिया। इतने में हजरत शेख वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए, आपने फरमाया कि ए हसन फरारी तुमने तो मजाक किया लेकिन अब्दुल लतीफ ढोलकी की हुस्ने अकीदत ने, हुस्ने नीयत ने उसको जो चाहता था उस मकाम पर पहुंचा दिया। चुनांचे जब वो बाहर आए और दूसरे दिन सबक में बैठे तो तमाम साथियों से आगे थे,
जरा गौर करें कि जो कल तक तमाम साथियों में पीछे था, जिनके हौस की काय खाने का ये आलम है कि उसका दिमाग ऐसा रोशन हो गया, फिर कहा अब तुम्हें पढ़ने की जरूरत नहीं है, जाओ फला इलाके में जाके दीन की खिदमत करो। तो जिनके हौस की काय खाने वाला इतना बड़ा मकाम हासिल कर लेता है, तो हजरत शेख वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का मकाम कितना बुलंद होगा। हजरत शेख वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह तआला अलैह के मलफूजात भी हमने शायर किए हैं। मैं चाहता हूं कि उन मलफूजात में से दो चार बातें आपको भी सुनाई जाए, ताकि आपको मालूम हो कि बुजुर्गान दीन के फरामीन हमारे लिए किस कदर जानना जरूरी है। क्या प्यारी बात फरमाते हैं आप, फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तसव्वुर किया करो, इसलिए कि जब हुजूर का तसव्वुर करोगे तो आप लोगों को क्या मिलेगा। तो आप फरमाते हैं कि हुजूर का तसव्वुर करने से रूहानियत से बढ़ करके हुजूर का कुर्ब हासिल होता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी जो आका अलैहिस्सलाम का कुर्ब चाहते हैं वो हुजूर के शमाइल पढ़ करके, आपका चेहरा कैसा था, आपकी जुल्फे कैसी थी, आपका सराबा कैसा था, उसको दिमाग में लाएं तो उन्हें कुर्बे मुस्तफा मिल जाएगा। फिर आप फरमाते हैं सुभान अल्लाह, हजरत शेख वजीहुद्दीन गुजरात की रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, माशाल्लाह हमारे दोस्त मौलाना मोहसिन साहब के लिए ये जुमला में नजर कर रहा हूं, शेख वजीहुद्दीन फरमाते हैं कि ज़ईफों की इमदाद करना, गरीबों से हुस्ने सलूक करना, ये हाथ की इबादत है। आप फरमाते तुम हाथ से इबादत करना चाहते हो, गरीबों की मदद करो, ज़ईफों की मदद करो, बुजुर्गों की। ज़ईफ माने कमजोर, जो बुजुर्ग होते हैं, उम्र दराज लोग होते हैं, जैसे ख़वातीन के लिए उनके सास और ससुर होते हैं, और अपने वालिदैन होते हैं मर्दों के लिए भी, ख़वातीन के लिए, या अगल बगल के जो बुजुर्ग होते हैं। फरमाते हैं कि तुम हाथ से इबादत करना चाहते हो, इनकी मदद करो, गरीबों की मदद करो, गरीब उलमा की मदद करो, गरीब तलबा की मदद करो, गरीब सादात की मदद करो। और फरमाते हैं कि अपने रिश्तेदारों से मिलना, आहा, फरमाते हैं अपने रिश्तेदारों से मिलना, उलमा से मिलना और औलियाए किराम से मिलना, चल करके ये तुम्हारे फीट पांव की इबादत है। फरमाते हैं आलिम से मिलने गए, किसी शेख अजीम साहिब शराइत को मिलने गए, या अपने किसी सहीउल अकीदा रिश्तेदार को मिलने गए, तो ये बेकार ना समझो, ये तुम्हारे पांव की इबादत है। फिर आप फरमाते हैं कि अल्लाह की कुदरत के मनाजिर को देखना और रोना, ये आंख की इबादत है। जब सूरज ग्रहण, चांद ग्रहण हो या ऐसी कोई कुदरती निशानी देखो और तुम्हारी आंखों में आंसू आ जाए, तो ये तुम्हारी आंख की इबादत है। फिर फरमाते हैं आज लोग वाज में नहीं आते हैं, मजलिसों में नहीं आते हैं, आप फरमाते हैं कि तौहीद की बातें सुनना और उलमा और सुलहा का कलाम सुनना, आलिमों का वाज सुनना, ये कान की इबादत है। सुनियो बेशक नाथ सुनो, बेशक मन कबस सुनो, लेकिन नात और मन कबस से ज्यादा वाज सुनो, सही उलमा की तकरीरें सुनो, ये कान की इबादत है। और आप फरमाते कि दुनिया से कतई ताल्लुक करना और आखिरत की तरफ तवज्जो रखना, ये दिल की इबादत है। दुनिया में रहकर आखिरत पर मुतवज्जे होना, ये दिल की इबादत है। और अल्लाह के कलाम की तिलावत करना, मकबूल दुआएं पढ़ना, ये जुबान की इबादत है। और फरमाते हैं कि अल्लाह की मुलाकात का शौक रखना, मौत मांगनी नहीं चाहिए लेकिन अल्लाह की मुलाकात का शौक रखना, ये रूह की इबादत है। सुभान अल्लाह, क्या बात फरमाई है कि रूह की इबादत यह है कि अल्लाह की मुलाकात का शौक है। अल्लाह ताला हमें अपनी मुलाकात का शौक हर वक्त अता फरमाए। और हजरत शाह वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब उनसे किसी ने पूछा कि हुजूर डर लगता है कि ईमान ना छीन लिया जाए मरने के वक्त, क्या करूं, तो आपने वजीफा इरशाद फरमाया
आपने फरमाया कि ये आयत कसरत से पढ़ा करो, रब्बना ला तुज़िग़ कुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनिक रहमा इन्नका अंतल वहाब। ये आयत पढ़ा करो तो तुम्हारा खात्मा बिल खैर होगा। किसी ने कहा कि हुजूर वसवसे बहुत आते हैं, क्या प्यारा इलाज बताया है। तो आपने फरमाया कि उस तरफ तवज्जो ना दो, वसवसे खुद ब खुद दूर हो जाएंगे। हजरत शेख वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जादू और नजरे बद का इलाज बताया है कि जादू का इलाज क्या है, तो मैं आप लोगों को बता देता हूं, इसको सुन लीजिए। आप फरमाते हैं कि जादू और बुरी नजर को दूर करने के लिए अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ो 3 बार, सूरह अल हाकिम तकासुर पढ़ो और आखिर में 3 बार ये पढ़ो। अल हाकिम तकासुर सबको पता है, लेकिन ये जरा शायद बहुत से लोगों को पता नहीं होगा, तो इसको जरा मैं आहिस्ता पढ़ता हूँ, फिर आप लिख लेना। या अज़ीज़ुल मनीउल ग़ालिबु अला जमीउ अमरिही فلا شيء يعادله يا عزيز। अल्लाह التكاثر 3 बार और ये 3 बार पढ़ के ये 3 बार दुरुशी पढ़ो, इंशाअल्लाह बुरी नजर जादू खत्म हो जाएगा। और हजरत शाह वलीउद्दीन गुजराती फरमाते हैं कि जिसने दुनिया में माँ बाप को सताया है, अब वो चाहता है कि माँ बाप राजी हो जाए, या माँ बाप दुनिया में हो या ना हो, तो आप फरमाते हैं कि 2 रकात नमाज पढ़ो इस तरह पर कि सूरह फातिहा के बाद आयतुल कुर्सी, सूरह इखलास और मुअव्वज़तैन 5-5 मरतबा पढ़ो। कुल अऊज़ु बिल फलक वल नास, ये 5 मरतबा पढ़ो, यानी आयतुल कुर्सी 1 बार, सूरह इखलास 1 बार और कुल अऊज़ु बिल फलक वल नास, ये 5-5 मरतबा पढ़ो। नहीं, आयतुल कुर्सी भी 5 बार, सूरह इखलास भी 5 बार, फलास भी 5-5 बार पढ़ो हर रकात में, और फिर सलाम के बाद 15 मरतबा इस्तिग़फ़ार करो और इसका सवाब अपने माँ बाप को पहुंचा दो। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि अगर वो आंख यानी नाफरमान भी हुआ इस नमाज की वजह से, अल्लाह ताला उसे वालिदैन के फरमा बरदारों में शामिल फरमा देगा। फिर सुन लीजिए, 2 रकात नमाज अल्लाह के लिए पढ़नी है, हर रकात में अल्हम्दु के बाद 5 बार आयतुल कुर्सी, 5 बार सूरह इखलास, 5 बार कुलुल फलक, 5 बार कुलुल नास, ये पढ़ लीजिए और 15 बार इस्तिग़फ़ार कीजिए नमाज के बाद, माँ बाप को सवाब पहुँचा दीजिए, तो आप माँ बाप के ना फरमान भी हुए तो फरमा बरदारों में लिख दिए जाए। बहरहाल हजरत शेख वजीहुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह इस शान का क्या कहना। एक बार आपकी बारगाह में 2 हिंदू जोगी आ गए और आप मकान में मौजूद थे, उन्होंने मुलाकात की और आप कमरे में ले गए, फिर वो चले गए। लोगों ने आपसे पूछा कि आपने मुरीद किया, तो हजरत शाह वजीउद्दीन फरमाते हैं अस्तग़फ़िरुल्लाह, मुरीदियों को क्या समझते हो तुम लोग, पीरी मुरीदी भाईचारा है और आखिरत में इंतसेशन और शफात है, क्या किसी गैर मुस्लिम को मुरीद बनाया जा सकता है। आपने फरमाया नहीं, हमने उसको जिक्र तलकीन कर दिया, अब वो जिक्र करते रहेंगे, हो सकता है जिक्र की वजह से उनके दिल में इस्लाम की मोहब्बत पैदा हो जाए और मुसलमान। गोया हजरत शाह वलीउद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह ने बात वाज़ेह फरमा दी कि किसी हिंदू को मुरीद करना जायज नहीं है, हाँ वो तुम्हारे पास आए तो उनको जिक्र तलकीन किया करो और इस्लाम की बातें बताया करो, अच्छे अखलाक से पेश आओ ताकि वो इस्लाम की तरफ माइल हो और इस्लाम कबूल करने के लिए तैयार हो जाए। अब हम अपने जिक्र को अपने इस बयान को अपने जिक्र को नहीं बल्कि अपने बयान को इख्तिताम की तरफ ला रहे हैं और ये बताना चाहते हैं कि हजरत शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने चाहने वालों के लिए, अपने मुरीदीन के लिए, अपने मानने वालों के लिए क्या तोहफा अता फरमाया है। जब आपका आखिरी वक्त था यानी विसाल का वक्त था, 29 मुहर्रमुल हराम,
जब विशाल का वक्त आया तो आपने अपने बेटे हजरत शाह अब्दुल्लाह जोहर की किताब 15 बार पढ़ते थे, अपने दौर के अजीम मुहदिस थे, तो शेख अब्दुल्लाह मुहदिस दहलवी रहमतुल्लाह ने आपकी बड़ी तारीफ की है अखबार अखियार में, उनको बुलाया और बुलाने के बाद क्या फरमाया उसको सुनिए। आपने फरमाया कि जो इस दुनिया में, फरमाया ए अब्दुल्लाह, यानी अपने बेटे से कहा ए अब्दुल्लाह मुबारक हो कि अल्लाह ताला ने मेरा अगला पिछला हिसाब दुनिया ही में मुकम्मल फरमा दिया, अल्लाह ताला ने बख्शिश का मुजदा मुझे सुना दिया। और फिर फरमाते हैं कि जो इस दुनिया में तुम्हारे मुरीदीन और मोतकीदीन के जुमरे में दाखिल होगा, हवादिस जमाना और बद अंजाम हालात से हिफ्ज़ अमान में रहेगा, यानी जो तुमसे मोहब्बत रखेगा, हमसे मोहब्बत रखेगा, वो इस दुनिया में परेशानी से महफूज रहेगा, हिफ्ज़ अमान में रहेगा, और जब इस दुनिया से जाएगा तो उसका खात्मा में खैर होगा और वो जन्नत में जाएगा और दोजक उसकी जानिब दस्त दराज न कर सकेगी। और जो तुम्हारे बाद तुम्हारे बेटे अब्दुल्ला से अपने रवाबित मजबूत रखेगा, नेक हो या बद, दुनिया व आखरत में सुखरू और खुशहाल रहेगा। और आपने कलमा पढ़ा और कलमा पढ़ते पढ़ते फिर आप 998 हिजरी में 29 मुहर्रम उल हराम को दुनिया से तशरीफ ले गए। आपकी जो तारीख विसाल है वो लहुम जन्नातुल फिरदौस से नुजुला उस्तादुल बशर से निकलती है। जब आपका विसाल हो गया, आखिरी बार जब आपका विसाल हो गया तो आपके एक शागिर्द हैं शेख अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह ताला अलैह, वो कहते हैं कि जिंदगी में मैंने हजरत की किताब अल हकीकतुल मुहम्मदिया, शाह वजीहुद्दीन गुजराती की किताब है अल हकीकतुल मुहम्मदिया, मैं माजरत के साथ ये जुमला बोलने जा रहा हूं, इस किताब को बगैर शरह के समझाने वाले बहुत कम उलमा होंगे जो इस किताब को समझा दें, समझ रहे हैं, ऐसी अजीम किताब आपने लिखी। इसके शारे आपके शागिर्द शेख अब्दुल अजीज फरमाते हैं, वो फरमाते हैं कि आपने उस किताब में लिखा है फुतुहात मक्किया के हवाले से कि हर दौर में 12 कुतुब होते हैं, 12 अख्ताब होते हैं। पहला जो कुतुब होता है वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जेरे कदम होता है और दूसरा कुतुब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जेरे कदम होता है। मैं सोच में था कि मेरे शेख कुतुबियत के किस दर्जे पर फाइज है, जिंदगी में पूछने की हिम्मत नहीं हुई। विसाल के बाद मैं आपके मजार पर हाजिर हुआ तो मैंने महसूस किया कि एक नूरानी शक्ल वाली शख्सियत तशरीफ लाई और उस बुजुर्ग ने कहा कि ए शख्स, तेरे शेख हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम के जेरे कदम हैं, यानी आप कुतुबियत के दूसरे नंबर पर थे, 12 अख्ताब में से दूसरे नंबर के कुतुब थे हजरत शेख वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह अलैह, अपने दौर के कुतुबुल अख्ताब थे, अपने दौर के उस्तादुल हिंद थे, अपने दौर के उस्तादुल बशर थे, अपने दौर के अजीम मुहदिस मलिकुल मुहदिस थे, अपने दौर के अजीम मुफस्सिर थे। अल्लाह ताला ने आपको बेशुमार खूबियों से नवाजा था। हजरत शाह वजीहुद्दीन के बारे में इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा मुहद्दिस बरेलवी ने जब आपका जिक्र किया तो फतावा रज़विया शरीफ में कैसा जिक्र किया, उलमा की नजर करता हूं और वो समझे कि शाह वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह अलैह का मकाम कितना बुलंद है। इमाम अहले सुन्नत जिक्र करते हैं, कहते हैं मौलाना शेख वजीहुद्दीन अलवी अहमदाबादी अलैहि रहमतुर्रऊफिल हादी के साले वफाते इमाम अजल अल्लामा सुयूती कुद्दिसा सिर्रुहू में मुतवल्लिद हुए हजरत शेख गौस गवालियरी अलैहि रहमतुल मलिकिल बारी के मुरीद सईद और हजरत शेख मुहक्किक अब्दुल हक देहलवी के उस्ताद मजीद और शाह वलीउल्लाह देहलवी के शेख सिलसिला और साहिबे मकामात रफीआ व तसानीफ़े कथीरा बदीआ हैं। बेजावी हिदाया तलवी शरह वकाया
मुतव्वल मुख्तसर शुरूह अकाइद मवाकिफ वगैरह पर हवाशी मुफीदा रखते हैं। ये आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने हमारे शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह तआला अलैह की फतावा रज़विया में तारीफ बयान फरमाई है। अब मेरे दोस्त महताब कयामी ने इस फकीर के हवाले से जो चंद अशार कहे हैं, मैं आखिर में बरकत हासिल करने के लिए यह अशार आपके सामने पेश कर रहा हूँ। वो कहते हैं कि आ गया नाम इनके जब नामा वजीहुद्दीन का, सर के बल चलने लगे रास्ता वजीहुद्दीन का, क्यों निजामे शम्स जैसे हो, क्यों निजामे शम्स जैसे हो ना रोशन ये निजाम, गोया इन पर पड़ गया साया वजीहुद्दीन का। और वो कहते हैं आतिशे शौक इनके दिल में और भड़काए खुदा, इनका दिल हो और भी शहदा वजीहुद्दीन का, कहते हैं इनके सीने में रहे यादें वजीहुद्दीन की, इनके चेहरे पे इनके चेहरे में रहे नक्शा वजीहुद्दीन का, काश हो फिक्रे निजामुद्दीन सदियों पर मुहित, काश हासिल हो इन्हें लम्हा वजीहुद्दीन का, इर्तिकाई मंजिले महताब हासिल हो इन्हें, इन पे हरदम वाह हो दरवाजा वजीहुद्दीन का। और कहते हैं कि तालिब इल्म होना महताब करता है दुआ, या इलाही दे मुझे सदका वजीहुद्दीन का। वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनका कल इंडिया में उर्स है, आज यहाँ आपका है। मेरे भाइयों, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि कुछ ना कुछ पढ़ के यासीन शरीफ वगैरह पढ़ के हजरत की रूह को सवाब नजर करें। और अगर आप हजरत हजरत की या किसी भी अपने बुजुर्गों की किताब शाये करने के लिए आप ख्वाहां हैं, तो इस फकीर का मौलाना इकबाल साहब, मौलाना मोहसिन साहब, दीगर हमारे अहबाब का राबता करें, इंशाल्लाह हम ये किताबें शाये करेंगे, बुजुर्गों की नज़र होगी और उनकी नज़र से हमारी दुनिया आखिरत कामयाब होगी। अब हम दुआ करते हैं अल फातिहा। या अल्लाह वहदहु ला शरीक, जो मैंने यासीन शरीफ वगैरह सूरतें पढ़ी हैं उसे कबूल फरमा ले, जो बयान किया उसको कबूल फरमा ले, गलतियों को माफ़ फरमा दे। इसका सवाब सबसे पहले तेरे हबीब खातमुल अंबिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कबूल फरमा। जुमला अंबिया इकराम रसूलान इकराम मलाइका इकराम सहाबा इकराम सहाबियात अज़वाज मुतहरात बनात तौहीरात अहले बैत और तमाम औलिया किराम खुसूस खुतबे रब्बानी गौथे समदानी सना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी हुज़ूर क़ुद्रत औलिया हुज़ूर अतगन बख्शली हुज़ूर अदी सुल्तान ख्वाजा अमन चिश्ती अजमेरी। और आज इंडिया में इस अजीम शख्सियत का उर्सा गौथुल आलम हज़रत सैयदना मख्तूम अशरफ समदानी, या अल्लाह उनकी बारगाह में इफ़ाम नज़र से कबूल फरमा। उस्ताज़ुल हिंद हज़रत शाह वजीहुद्दीन गुजराती रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में इफ़ाम नज़र से इमाम अहले सुन्नत इमाम मुहर्रज़ा तो हदीस बरेली की बारगाह में सलाम अर्ज़ फरमा। हज़रत काज़ी महमूद दरियाली हज़रत गयास भरूची हज़रत मौलाना ताहिर पट्टनी हज़रत सैयद अली बाबा नूर वाले बाबा मुनव्वर शाह बाबा पूरी दुनिया के बुजुर्गों की बारगाह में सलाम अर्ज़ सुकून फरमा। तमाम अहले ईमान मरहूमीन को इसका सवाब अता फरमा, उलमा मशाइख को इसका सवाब अता फरमा जो अहले सुन्नत की दुनिया तशरीफ ले गए, मेरी वालदा को इसका सवाब अता फरमा, मेरे खानदान के महलिया के खानदान जितने भी अहले ईमान मरहूमीन उनको सवाब, या अल्लाह हज़रत शाह वजीहुद्दीन का दीदार करा दे, उनके रूहानी फ्यूज़ व बरकत से मुझे मेरी नस्लों को मालामाल फरमा और मेरे मौला उनके सिलसिले में जो भी हमने खिदमत की सिर्फ तेरी रजा के लिए कर दे, वाह वाही और बुरी नीयत से बचा दे, बल्कि तमाम दिनी खिदमत को सिर्फ तेरी रजा के लिए कर, या अल्लाह दुनिया की वाह वाही चल देती है तो हमसे राजी हो जा, कहीं क़यामत में यह ना कह दिया जाए कद कीला, या अल्लाह सिर्फ तेरी रजा के लिए हमारे अमल को कर, खलास अता फरमा। शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह के वसीले से या अल्लाह तूने उनको इसमें शाफी का मजहब बनाया है, जितने बीमार हैं, कोई कैंसर का मरीज होगा, कोई पता नहीं किस मर्ज में मुबतला होगा, या अल्लाह रूहानी जिस्मानी अमराज जितने भी मरीज हम सबको उनके वसीले से शिफा अता फरमा, उनके वसीले से जिनकी जवान बच्चियाँ उनको चरिशिया अता फरमा, जिनके जवान बच्चे उनको चरिशिया अता फरमा, जो परेशान हैं गमों में मुबतला है उनकी परेशानियाँ दूर, हमारी औलादों को नेक बना आलिमात बना, दुनियावी उलूम भी नाफे अता फरमा, सबकी परेशानियां दूर, मोहरिक बीमारियों से बचा, हमारे दाऊद भाई
जो शाह वलीउद्दीन गुजराती के बड़े आशिक हैं, दाऊद भाई फौजदार, या अल्लाह उनका ऑपरेशन आज हो गया होगा, उनका ऑपरेशन वो मुकम्मल कामयाबी अता फरमा, उन्हें जल्द शिफा अता फरमा, और उनके भाई याकूब को भी शिफा अता फरमा, और भी जो हमारे जानने मानने वालों में बीमार है अल्लाह सबको शिफा अता फरमा, हमें मोहरिक बीमारियों से बचा, फातो बदिया से बचा, बुरी और अचानक मौत से बचा, मेरे मौला हजरत शाह वलीउद्दीन रहमतुल्लाह के वसीले से हमारा खात्मा ईमान पर फरमाना और हमें कामयाबी अता फरमा। या अल्लाह हमारी ख्वाहिश एक दारुल उलूम और एक मस्जिद कायम हो जाए, गैब से मदद फरमा, हमारे सुन्नी भाइयों को मेरे मौला अपनी नस्लों की फिक्र की तौफीक अता फरमा, परवरदिगार आलम हमारी नस्ल मुसलमान रहे ऐसी मदद फरमा, हमें आफात बलिया से, जिन्नातों से, इंसानों के शर से, आसरीन के हसद से, जालिमों के जुर्म से महफूज फरमा, हमारे तमाम अहबाब सब पर करम फरमा दे, तेरा फजल अता फरमा, फसही या इलाही कुल सामिन बिहुरमत सैयद अबरार सहिल इलाही खैर गर्दानी बहक के शाह गिलानी, या अल्लाह हजरत शाह वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का खास फैज हम पर जारी फरमा, अगिसना या शेख वजीहुद्दीन गुजराती, अगिसना या शेख वजीहुद्दीन गुजराती, अगिसना या शेख वजीहुद्दीन गुजराती, अगिसना या शेख वजीहुद्दीन गुजराती रजी अल्लाह अन्हु। या अल्लाह सलमान भाई, मौलाना हुजैफा, मेरे तमाम शागिर्द शागिर्दाए, हमारे आशिक भाई सब पर करम फरमा दे, तमाम हमारे अहबाब पर करम कर दे, आमीन। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यशिफून, वसलामुन अल मुरसलीन, अलहम्दुलिल्लाह।